बच्चों, I hope fit and fine. Now we are discuss about that the last day sound of A E I. हम लोगों ने डिसाइड किया था हम लोगों ने वर्क साउंड ऑफ ए ई आई का, और मैंने आपको बोला था कि मैं आपको एक वर्कशीट दूंगा साउंड ऑफ ए ई आई की। तो बच्चों ये वर्कशीट है आप लोगों के लिए साउंड ऑफ ए ई आई की, जिसमें आपको ये वर्ड्स दे रखे हैं, साथ में इसके फिलअप्स दे रखे हैं, जिसमें आपको बीच में उसको फिल करके करना है। जैसे एग्जांपल के लिए फर्स्ट मैं आपको बता देता हूँ, दे रखा है सी, कौन सा साउंड लगाओगे, ए लगाओगे, ई या आई, जिससे उसका वर्ड बन जाए। सी, इसमें ए आएगा, सी ए टी, कैट, कैट माने बिल्ली। जैसे पी ई एन, पेन, पेन मतलब पेन, ये पेन जो हम यूज़ करते हैं, कलम। पी आई जी, पिग, ओके, पिग मतलब सुअर जो घूमता है। डी ओ जी, बी ए जी, ठीक है। इसी तरीके से आपको ये साउंड ऑफ मिक्स है सारा का सारा, ठीक है। आपको इसमें करना है, मैं आपको इसकी पिक भी सेंड कर दूंगा। ओके बच्चों।